हाय गाइस, क्या आपका बोया BY-M1 माइक्रोफोन अच्छा खासा चल रहा था? उसके बाद कुछ इस तरीके का ग्लिची सा साउंड आया उसमें। तो ये क्यों आता है इस तरीके का माइक्रोफोन में और इसका सॉल्यूशन क्या है इसको फिक्स करने का, इसके बारे में आज हम डिटेल्स में बात करेंगे। और मैं मेरा एक्सपीरियंस शेयर करूँगा कि मेरे साथ ऐसा हुआ कि मेरे माइक्रोफोन में ऐसा साउंड आ रहा था। मैं 2-3 चेकिंग प्रोसेस के साथ गया कि ये फाइंड आउट करने के लिए क्या हो रहा था एक्चुअली इस माइक के साथ। तो पहले एकदम शुरुआत से चालू करते हैं। तो आपने बिगिनिंग में जो फुटेज देखा जिसमें ग्लिची सा साउंड आ रहा था, मैं उस दौरान शूटिंग के टाइम मुझे बिल्कुल भी पता नहीं था। मुझे लग रहा था कि ये माइक अच्छा खासा चल रहा होगा, अच्छा खासा ऑडियो कैप्चर कर रहा होगा। लेकिन उसके बाद मैंने जब फुटेज देखा तो मुझे पता चला कि ये माइक बहुत ही ग्लिची सा साउंड अभी कैप्चर कर रहा है मेरे कैमरा पे। तो वो जो साउंड कैप्चर कर रहा था उसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया जा सकता था। मैंने उस टाइम पे सीधा मेरे स्मार्टफ़ोन में इस माइक को प्लग इन किया और मोड को चेंज किया स्मार्टफ़ोन मोड में, सीधा मेरे स्मार्टफ़ोन से ऑडियो को रिकॉर्ड कर लिया उस टाइम पे। तो मैंने इसका रीज़न क्यों ऐसा ग्लिची सा साउंड आ रहा था ये ढूंढने का प्रोसेस मैंने चालू कर दिया। तो मैंने पहले ये माइक का जो 2 मोड आता है, एक है मोबाइल फ़ोन के लिए और दूसरा है कैमरा या फिर तो आपका पीसी के लिए। तो कैमरा पर जब नहीं चला तो मैंने उसको कैमरा मोड पे दे के मैंने मेरे पीसी पे लगाया और मेरे पीसी पे वो चल रहा था अच्छा खासा। तो तब मैंने सोचा था कि मेरे कैमरा का ही शायद जो ऑडियो इनपुट है वो ख़राब हो गया होगा। लेकिन धीरे धीरे और थोड़ा डिटेल्स में जाने के बाद मुझे पता लगा कि मेरा पीसी तो ज़रूर उसका ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा था, लेकिन दिक्कत अलग जगह पे था। एक्चुअली दिक्कत जो है, इसके अंदर जो बैटरी आता है 1.5 वोल्ट का आता है और लगभग 1.5-2 साल का यूजेस के बाद जो माइक का बैटरी था उसका वोल्टेज ड्रॉप हो गया था 1.5 वोल्ट से लेके 1 वोल्ट से भी नीचे तक आ गया था। तो कैमरा का क्या कर रहा था, डायरेक्टली उसका जो ऑडियो है पूरा तो कैप्चर नहीं कर रहा था, थोड़ा थोड़ा कर रहा था, थोड़ा थोड़ा छोड़ रहा था, इसलिए वो ग्लिची वाला साउंड आ रहा था। लेकिन पीसी क्या किया, पीसी ने उसका जितना भी वोल्टेज सप्लाई आ रहा था उसके हिसाब से ऑडियो का क्वालिटी ड्रॉप करके पूरा का पूरा ऑडियो ले रहा था। इसीलिए मुझे उस टाइम पता नहीं चल रहा था कि माइक में दिक्कत है कि कैमरा में दिक्कत है। उसके बाद मैंने जब ये माइक का बैटरी खोल के बैटरी का वोल्टेज चेक किया तब मुझे असली चीज़ मालूम चला। मैं तुरंत गया दुकान में और ये वाला सेल लगता है ये बोया BY-M1 माइक में LR44। मैंने ये ख़रीद के लाया, 20 रुपया पीस के हिसाब से आता है। ये 2 मैंने ख़रीद के लाया, एक लगाया फटाफट माइक में और फिर जब मैंने चेक किया तो ये बिल्कुल जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका था। तो यहाँ पर दिक्कत क्लियर आता है कि आपका अगर बैटरी ख़त्म हो गया है इस माइक्रोफोन का तो आपको कैमरा इनपुट में एकदम से बंद जैसे नहीं आएगा, ऑडियो आता रहेगा लेकिन ग्लिची सा साउंड आएगा, नॉइसी सा साउंड आएगा, जिसके वजह से आप परेशान होंगे कि माइक तो चल रहा है लेकिन बैटरी ख़त्म होगा, ये बात आपके दिमाग में पहले नहीं आएगा। तो यही है चीज़। अगर आपके माइक में भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, ग्लिची सा साउंड आ रहा है, तो आप पहले बैटरी का वोल्टेज आप चेक नहीं भी कर सकते तो कोई प्रॉब्लम नहीं, एक बैटरी ख़रीद के लाइए, बैटरी को रिप्लेस कीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।